क्रम पे भी सुधार हो। रोजगार नहीं है, रोजगार मिले, सभी आने वाले श्रद्धालुओं के घर में शांति रहे और उनकी मनोकामना राजगढ़ भैरव धाम से पूरी हो। राजगढ़ धाम नशा मुक्त अभियान सालों से चलाया जा रहा है। हमें बाबा के दर्शन होंगे और जो छठ का दिन है, छठ का दिन विशेष जमाओ करो पुलिस को। आगे टोकन लो। पूरे साफ सूफ करके दे रहे हो जूते हैं। भजन प्रत्येक रविवार को बाबा को रिझाने के लिए इस भव्य प्रांगण में प्रस्तुत करते हैं। मेहरबाई आगे मीठे मीठे उनसे मेरा हाथ जोड़ करके निवेदन है, या तो वैसे पूजा विधि विधान से जो पूजा करते आए, कोरोना रोजगार नहीं है, रोजगार मिले, सभी आने वाले श्रद्धालुओं के घर में शांति रहे और उनकी मनोकामना राजगढ़ भैरव धाम से पूरी हो। राजगढ़ धाम नशा मुक्त अभियान सालों से चलाया जा रहा है, जो पूर्णतः पालना करेंगे। अभी सबसे और दोबारा ऐसी विपदा नहीं आए। आज कई जगह से फोन आते हैं कि भाई कार्यक्रम, तो अब जब सभी जगह देखिए, पूरे आपसे मेरा निवेदन है, गुरुदेव श्री स्वयं ये आप सभी को मंडल की ओर से हार्दिक आभार प्रकट करते हैं कि उन्होंने यहाँ पर एक विशाल कैंप का आयोजन किया गया है। जो भी आपके पास हमारे कार्यकर्ता द्वारा मास्क दिया जा रहा है, आप वो तुरंत मास्क लें और बिना मास्क लगाए मंदिर प्रवेश में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। जिन कार्य फिर भी हर रविवार को यहाँ 15 से 2000 भक्त यहाँ दर्शन करने के लिए आते थे। आते इसलिए है कि यहाँ कुछ मिलता है। और आज भी यहाँ न कोई नारियल चढ़ता है, न अगरबत्ती चढ़ती है, न फूल और न माला चढ़ती है। यहाँ चढ़ावा स्वीकार किया जाता है। हमारे दुख, हमारे तकलीफ, हमारे कष्टों का निवारण होता है। हमारे में जो बुराइयां हैं, उस बुराइयां का त्याग आप यहीं करें। आप में सिर्फ कोई बैठा हो तो नशा आज ही छोड़ दे। माताएं बहनें कोई गुटखा उठकर खा लो तो आज ही छोड़ दे। ये नशा नाश का कारण है, नशा अपराध की जड़ है। तो हमें इस नशे से दूर रहना चाहिए। और जल्दी से जल्दी मैं सोचता हूँ कि छठ का मेला तो नहीं भरा, और हो सकता बाबा के आशीर्वाद से सामने 25 दिसंबर आएगा। जब तक सरकार के आदेश हो जाएंगे तो 25 दिसंबर को बड़े धूमधाम से मेला भरेगा, क्योंकि मनोकामना पुनस्तम है। उसका स्थापना दिवस हर वर्ष मनाया जाता था और 2 साल से नहीं मना रहे। बाबा का आशीर्वाद, आपकी श्रद्धा, आदेश होंगे तो बड़े धूमधाम से 25 दिसंबर को बाबा के स्तंभ का मेला अवश्य बनेगा। तो आप निश्चिंत रहें। आज आप आए हैं
बाबा का आशीर्वाद सभी पे बना रहे, आप सभी की यात्रा सफल रहे, मंगल रहे। आप सभी की मनोकामना राजगढ़ भैरव धाम से पूरी हो। राजगढ़ धाम जो 2 साल पहले आया था और जो अब 2 साल बाद आया है, वो नेशनल हाईवे से इधर आएगा और उसकी आत्मा ही प्रसन्न हो जाएगी कि ये क्या है। पहचानेंगे नहीं कि कोई राजगढ़ धाम। देखो आपके लिए बैठने की व्यवस्था, रोड की व्यवस्था, ये सब भगवान भैरवनाथ के आशीर्वाद से। जो खड्डे थे वो खड्डे भी नहीं है, जो बैठने के लिए व्यवस्था, का पूरी व्यवस्था है। बाबा का आशीर्वाद आप सभी को बना रहे, भगवान से मैं यही प्रार्थना करता हूँ। और हमें दुख की घड़ी में मानव जीव प्राणी की सेवा करनी चाहिए। कोरोना काल में एक दूसरे से डरते थे और मैं सोचता हूं कि आदमी हिम्मत रख ले, मन में मजबूत रहे तो ऐसा कुछ नहीं होता। दवा और दुआ दोनों मिलती है तो इंसान को जीवन दान मिल जाता है। तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। आज साइंस भी इतनी आगे बढ़ी है, हमारे डॉक्टर्स भी इतने आगे बढ़े हैं। मैं तो कहता हूँ धन्यवाद के पात्र हैं जिन्होंने कोरोना काल में जो डॉक्टर्स है, नर्स है, कंपाउंडर है, हमारे प्रशासन है, हमारे पुलिस के जवान है, उन्होंने अपने घर बार सबको छोड़ के मानव जीव प्राणी की वो सेवा में लगे हैं। भगवान से यही प्रार्थना करता हूँ उनको ऐसी सहन शक्ति हमेशा दे। कभी भी कैसी हमारे देश में, हमारे राज्य में ऐसी कोई भी परिस्थिति खुले की आती है तो हमारे डॉक्टरों को, नर्स, कंपाउंडर, हमारे प्रशासन, हमारे पुलिस के जवानों को ऐसी सहन शक्ति दे जो मानव जीव प्राणी को सेवा कर सके। धन्यवाद के पात्र हैं पूरा प्रशासन, पुलिस प्रशासन और डॉक्टर्स टीम पूरी। मैं कहता हूं कि सब कुछ छोड़ के वो सेवा में लगे थे, सेवा में समर्पित थे, तो आपको भी डरना नहीं चाहिए। आप देखते थे बेटा मां से नहीं मिल रहा है, पति पत्नी से नहीं मिल रही है, तो ऐसा कोई नहीं है। आप हिम्मत रखेंगे, दवा देंगे, दुआ मिल जाए, भगवान की दवा और दुआ दोनों मिल जाए तो इंसान को जीवन दान मिलेगा। और बाबा के आशीर्वाद से राजगढ़ धाम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नशा मुक्त अभियान यहाँ चलाया जा रहा है। अभी जैसे ही मंदिर के प्रवेश द्वार खुले हैं और हमारे पास कई लोगों के अभी नाम भी आए हैं क्या रक्तदान नहीं किया है, तो हम जब यहाँ की सभी परिस्थितियां, ये कोविड-19 पूरा ठीक हो जाएगा, हम जल्दी से जल्दी राजगढ़ धाम में रक्तदान शिविर लगाएंगे। और बाकी तो जो बाबा की मर्जी है, बाबा भगवान के आगे हम कुछ नहीं कर सकते हैं। भगवान सबका भला करेगा, भगवान कभी किसी का बुरा नहीं करे। कई बार जैसे अभी हम पूजा कर रहे थे तो मेरी माता आओ कर रही थी। मैं कहता हूँ कि राजगढ़ धाम आने के बाद ऊपर की बीमारी का नामो निशान मिट जाता है। आप लोग अंधविश्वास पड़ जाते हैं, साइकोलॉजी पड़ जाते हैं, गर्दन हिलने लग जाती है, भूतरी आ गई, माता जी आ गई, पिताजी आ गए। मैं कहता हूँ कि आज माता जी आ रही, देवता आ रहा तो देवता के ठिकाने आते हैं। आज कोई अधिकारी है तो अधिकारी उसके ऑफिस में जाके बैठेगा, दूसरी जगह थोड़ी कह देगा मैं फलाना अधिकारी हूँ। ऐसा नहीं चलता। और भगवान सबका मान सम्मान करते हैं, किसी का अपमान नहीं कराएंगे। कोई भी है देवी देवता उनकी जगह आते हैं, उनके मंदिर होते हैं, जिनमें उनका स्थल होता है, वहां आते हैं। आप लोग साइकोलॉजी पढ़ जाते हैं कि हमारी बेटियां पढ़ती है, पढ़ने में नींद नहीं आती है और डिप्रेशन में आ जाती है। डिप्रेशन में आने के बाद कहते हैं भाई ये तो इसके तो पाँव पड़ गया, भूतनी लगी,